प्रॉपर क्वालिटी से मेंटेन तरीके से किए जा रहे हैं। फिक्सिंग हो रही है या फिक्सिंग देख रहे हैं। मजबूती को मद्देनजर रखते हुए जितनी लंबाई होगी उसके लिहाज से उतनी ही ज़्यादा इसके अंदर वो स्क्रू लगाए जाते हैं ताकि आपका अलमारी लगने के बाद उसमें किसी किस्म का झोल ना आए, किसी किस्म की मूवमेंट ना आए। चीज़ों को साथ आपस में बिठाया जाता है, मिलाया जाता है। व्यूअर्स, हमने आपको आज की वीडियो में दिखाया कि जब आप फिनिशिंग स्टेज पे होते हैं तो इस तरीके से जो कबर्ड्स की बॉक्सेस, दो ऑप्शन होती हैं, या तो कारपेंटर यहाँ पे तैयार करें, यहीं पे कटाई करें आपकी साइड पे, या फिर जो मेन जहाँ पे CNC कटिंग होनी होती है उसके बाद इसकी जो टेपिंग होनी होती है, पैनलिंग लगनी होती है, वो वहाँ से लगवा के लाएं और लगा के आपकी साइड के ऊपर उनके बॉक्सेस को जोड़ें।